ਘੁਬਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਤਗੜੇ ਹੋਵੋ, ਹੁਣ ਤਗੜੇ ਹੋਵੋ, ਹੁਣ ਇਹ ਨੀ ਗੱਲ ਬਣਦੀ, ਇਹ ਨੀ ਗੱਲ ਬਣਨੀ ਹੁਣ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਨੀ ਗੀ, ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲੋਕ ਜਾਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੱਢੋ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜਾ ਪਿੰਡ ਦਰਜੀ ਚੋਰ ਜੇ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਬਾਹਰ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਦੱਸੀ ਉਹਨੂੰ। जे बच्चा बच्चा नहीं जानता, तुम प्रेस वाले बैठे, थोड़े तो एक कह रहे हो भी बहुत ईमानदार है, तुम बोल पो, तुम कह रहे हो एक बंदा उठ के भी बहुत चंगा बंदा है, थोड़े चो कहना कोई एक मिनट, सब तो कीमती साडा हैगा सिपाही, सब तो घटिया हैगा साडा DGP। कांग्रेसी कुत्ते बाहर आओ, कांग्रेसी चोर बाहर आओ, क्योंकि अगले अगले परचे इन्हां ते होने हैं, रवनीत बिट्टू ते होना है और राजा पिंडक ते होना है। अज इन्हां नूं भैड़ा लगता है, ये सब कुत्ते दे पुत कट्ठे हुए, मैनूं किधर डर नहीं लगता, आवे बाहर जी, इहदे ते हिम्मत हैगी। जिहड़े मर्डर केस है, एक तो बहुत ज्यादा जानकारी यह हैगी है कि जिहड़े इहदी करप्शन हैगी है, उहदे संबंध में बहुत सबूत हैगे मेरे कोल। इस तों इलावा जिहड़े चार मर्डर इहने कीते होए करवाए हुए अतवाद के टाइम के, एक बंब धमाका गुड़मंडी कराया हुआ, वो संबंध में जी एविडेंस हैगी है वह भी देने चले हैं, बतौर विटनस जिहड़ा हैगा, मैं मेरा राइट है कि बतौर सिटीजन मैं अपनी कोई भी गवाही यह जहाँ जिन्हों चोर चक्के फड़े होंगे तो असं दे सकते हैं जाके। ये हरीश चौधरी तो जिहड़े इत्थे आ दर्जी चोर बैठा, मैनूं लग्गिया पता आया, मैं मिल के जरा अंदर जाया, फिर आगे गल कर देना बारे। तो यदा मतलब इन्हें क्लीयर हैगा कि मतलब हरीश चौधरी को जो कुछ हो रहा है सब कुछ इन्हों की निगरानी चया है, ये देन लिख के इधर आके लैजेंड चढ़ा के जे बच्चा बच्चा नहीं जानता, तुम प्रेस वाले बैठे, थोड़े चो एक कह रहे हो भी बहुत ईमानदार है, तुम बोल पो, तुम कह रहे हो एक बंदा उठ के भी बहुत चंगा बंदा है, थोड़े चो कहना कोई फिर की हो गया, एविडेंस तो हैगी है, अदालतों की तो मुकर दे जाके एविडेंस तो हैगी है, डेयरिया फड़ी गई, मैं मिलने अपनी देने जी ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕੁਛ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਗਵਾਹ ਮੁਕਰ ਚੁੱਕਿਆ, ਗਵਾਹ ਤਾਂ ਅਜੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਅੱਜ ਦਾ ਚਲਾਣ ਪੇਸ਼ ਹੋਣੇ ਆ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਛ ਵਿਟਨੈਸ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਸਭ ਮੀਡੀਆ ਟ੍ਰਾਇਲ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਚੋਰ ਚੱਕੇ ਜਿਹੜੇ ਫੜੇ ਹੋਏ ਆ ਇਹ ਆਪਣੇ ਅੰਜਾਮ ਤੱਕ ਜਾਣਗੇ ਜਾਣਗੇ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੋ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਾਈਲਾਂ ਪਈਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਕਾਪੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਬਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਘਟਾਲੇ ਵਾਲੀਆਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਮਰਡਰ ਕੇਸ ਵਾਲੀਆਂ ਅਤੇ ਬੰਬ ਧਮਾਕੇ ਵਾਲੀਆਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈਗੀਆਂ, ਸਾਰੀਆਂ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਸਾਡਾ ਖੜਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮਹਿਕਮੇ ਦਾ ਸਤਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਕੋ ਮਰਗਾ ਕੋ 2000 ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਖੜੇ ਆ ਇਹ ਤਾਂ 30-40 ਹੋਣਗੇ, ਅਗਰ ਗਿਣਨ ਲੱਗ ਜਾਂਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ 5-7 ਹਜ਼ਾਰ 10 ਹਜ਼ਾਰ ਹੈ। ਪੋਸਟ ਸਭ ਤੋਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸਭ ਤੋਂ ਕੀਮਤੀ ਸਾਡਾ ਹੈਗਾ ਸਿਪਾਹੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਘਟੀਆ ਹੈਗਾ ਸਾਡਾ DGP, ਤੁਸੀਂ ਕੀਮਤੀ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਆ, ਘਟੀਆ ਲੋਕ ਕੁਰਸੀਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਕੀਮਤੀ ਸਿਪਾਹੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਸਿਪਾਹੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ DSP ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਆਪਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਿਪਾਹੀ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹਾਂ, ਸਾ ਇੱਕ ਸਿੱਖੋ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਹਾਂ। ਨਹੀਂ ਕਹਿਣ ਭਰੋਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਲਿਖਤੀ ਪੜ੍ਹਤੀ ਹੈ ਭਰੋਸੇ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਲੀਡਰ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਭਰੋਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਲਿਖਤੀ ਪੜ੍ਹਤੀ ਦੇ ਕੇ ਆਇਆ, ਰਿਸੀਵ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ 'ਤੇ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣੀ ਕਾਰਵਾਈ, ਭਰੋਸਾ ਕਾਹਦਾ ਲੈਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਝੂਠ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮਰਾਉਣਾ, ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਗੱਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼, ਮੰਤਰੀ ਨਾ ਕਹੋ, ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਬਿਨਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਪਲੇ ਹੁੰਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜੀ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪਾਰਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਪਾਰਟ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਇਹ ਛੁਪਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 2.5 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ CP ਲੁਧਿਆਣਾ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪੈਂਡਿੰਗ ਹੈਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਤੱਕ ਲਾਉਣੀ ਪਊਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਪਾਰਟ ਆਫ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ, ਇੱਥੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਤੱਕੇਸ਼ਾਹੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਕਿੱਦਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਿੱਦਾਂ ਨੂੰ ਪੈਂਦਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀ ਹੋ ਜਾਈ ਹੈਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ।
वो सारी दुनिया ने सुनिया हुई वो सारी दुनिया सुने आप बाहर खड़े हैं वो अंदर बैठा है हूँ आप कुदरत का इंसाफ देखिए कि मैं अपन गल् दस के वाडा होव परमात्मा की अपर पार कृपा हुई है जो जालम से जोड़े चाहते थे कि मतलब यह जी आवाज़ों दबना बदमाशी अपने काम करते अच्छ सलाखों के पिछे है आप बाहर खड़े होकर गल कर रहे हैं इस तो वीडी होर कुदरत का इंसाफ की हो सकता है जो रूटीन है जी जो रूटीन है अगला स्टैप मैं कहना इन्होंने जोड़े आ बैठे जे कांग्रेस वाले चोर चक्के सारे कटे हुए हैं असं कहना इन्होंने उन्होंने प्रेशर पाना असं तो अपनी गल करके आए हैं कानून का काम है ऑलरेडी कर रही पुलिस ठीक है आज जी इस तरह की बदमाशी करके विखा चाहते आओ चलो उधर वाले पास चलते थोड़ा जहाँ ठीक है कांग्रेसी कुत्ते बाहर आओ कांग्रेसी चोर बाहर आओ ओ कांग्रेसी चोरों बाहर आओ दर्जी चोर बाहर आवे दर्जी चोर बाहर आवे एक मिनट गुंडागर्दी है सियासी गुंडागर्दी नहीं जानी चाहिए सियासी गुंडागर्दी नहीं चलेगी नहीं चलेगी भुल जाओ थोड़ी सरकार है हुण चोरों भुल जाओ थोड़ी सरकार है हुण ओ यार सरकार का काम तो कर लेन दियो दस दस देखो साहब देखो साहब इथे बड़ा बड़ा हजूम कांग्रेस पार्टी का इकट्ठा होया है उन्दे वास्ते की कहना चाहंदे हो सारे चोर चक्के इकट्ठे होए हैं सारे डाकू इकट्ठे होए हैं इनारा सरदार जेड़ा इथे राजा विंग जे आया होया हैगा ये बड़ियां दी चोरियां दा करोड़ों रुपया दा जेड़ा है इन्हें गुनाह किया होया इन्हू विजिलेंस नू चाहिए इन्हू फड़ के गलों अंदर दिता जाए ये भी एक परचा दर्ज करना हुणे बनता है मतेवाड़े वेले भी मैं गल चकी सी अज भी इहदी हिम्मत है तो बाहर आवे देखो साहब जिथे तां धारा 144 लगी हुई है और चार बंदे तो बाद कट नहीं हो सकता इथे कानून दी उलंघना नहीं कीती जा रही इथे एक कानून दी उलंघना करन दा इहनां कोल लसेंस है रवनीत बिट्टू जिहड़ा हैगा उहने पुलिस दी वर्दी नू हथ पाया चोर कहा ठीक है आता साड़ी पुलिस डिपार्टमेंट दे हालत माड़ी हुई है जिहड़े मैनू यार जस्ट वेट तुहाडी गल कर रहा मैं मैनू कोई लोड़ नहीं पुलिस तक ठीक है जी मैं तुहाडी ही गल कर रहा ये जिहड़े चोर जिहड़ा हैगा खानदान एक जिहड़ा हैगा डकैतां दा जिन्हां ने एक सिक्खी दे विच पूरा दा पूरा एक साड़ी पीढ़ी खा गए अज पुलिस अफसरां दे गलां नूं हत्थ पाउंदे आ उहनां नूं चोर कहिंदे आ ये चोर इत्थे आ के मत्था लाउण मैं भी पुलिस डिपार्टमेंट नूं बलॉक करदा आ ठीक है जिथे तां इह लोक कहिंदे सीगे असीं विजिलेंस आफिस गए सानूं गिरफ्तार नहीं कीता जे हुण गिरफ्तार कर रहे ने उहनूं की दिक्कत की आ रही है रवनीत बिट्टू ते होना है राजा पिंडक ते होना है इन्हां दा संदीप संधु है ओहदे ते होना है मनप्रीत बदलाल ते होने है प्रेस दा तां ध्यान करो यार देख रहे हो तुसीं की कर रहे हो जिवें कि भारत मैं गल नहीं कर रहा कोई लड़ थोड़ा रहा डोंट डू दिस सेखों साहब जिवें कि भारत भूषण आशू हुण अंदर जा चुका है अगला नंबर किंदा हो सकदा तुसीं मैनूं बाकी छड्डो साडे डिपार्टमेंट दा हाल वेख लो बाकी छड्डो मैं गल कर रहा ठीक है डेमोक्रेटिक ग्राम को खायता नहीं व्यापन नहीं लड़ता नहीं था किसी ना तो इन्होंने ये हुक्म भी नहीं के बोल दे जस यार थोड़ा ना करो डोंट डू दिस नहीं नहीं इतने खड़े हैं ना चोरों के सामने उन्होंने लेके आओ जे इन्हें हिम्मत है इतने आवे आवे राजा बने सामने गल करे ठीक है ओ चोरो आओ थोड़ी हिम्मत है की डाकू आओ राजा वड़ंगी है डंडा चोरां दा सरदार अपने जिहड़ियां बसां दियां बाड़ियां दा करोड़ां रुपये दा इल्जाम है इहनूं इवें गलों फड़ के इवें इत्थे अंदर देण वाला है ठीक है इहदे खिलाफ भी इनकुआरी खुली हुई है इहदी सैंक्शन मंगी हुई है क्योंकि इहनां दीआं सैंक्शनां लैणियां पैंदियां पहलां चोरां दीआं आम बंदे वास्ते होर कानून है चोरां चक्कां वास्ते होर कानून हैगा ਇਨੂੰ ਹੋਵੇਂ ਗੜਿਓ ਫੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਬੱਤੇ ਵਾਲੇ ਕਾਬੂ ਆਇਆ ਸੀ ਮੇਰੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲ ਗਈ ਇਹਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਉਹਦੇ ਮਿਲੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਅੱਜ ਫਿਰ ਉਹ ਜਵਾਬ ਮੰਗੇ ਜਾਣਗੇ ਇਹਦੀ ਹਿੰਮਤ ਥੋੜਾ ਹੈਗੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ ਚੋਰਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋ ਇਹ ਚੋਰਾਂ ਦੀ ਬਰਾਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੜੇ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੁਰਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੈਪਟਨ ਸੰਦੀਪ ਸੰਧੂ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੋਂ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਰੀਸ਼ ਚੌਧਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆਸ਼ੂ ਇੰਨਾ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹੈ ਬੱਚਾ ਜਾਣਦਾ ਰੀਸ਼ ਚੌਧਰੀ ਤੋਂ ਕਰਪਟ ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਟਿਕਟਾਂ ਵੇਚੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹੀ ਰੀਸ਼ ਚੌਧਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਰੀ ਸੀਗਾ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ